वेंटोरेंज कफ एक्सपेक्टोरेंट का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज में किया जाता है। यह नाक, सांस नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे बलगम को बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह नाक बहने, छींकने, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत देता है। इसमें आपको छाती में जकड़न, सांस लेने में तकलीफ, घरघराहट और खांसी जैसे लक्षणों से राहत मिलती है। यह कैसे काम करता है? ग्वाइफेंसिन एक ऐसा एक्सपेक्टोरेंट है जो म्यूकस यानी कफ के चिपचिपेपन को कम करता है और श्वसन मार्ग के माध्यम से इसका निकास आसान बनता है। टर्ब्यूटालिन एक ब्रोंकोडायलेटर है। यह वायुमार्गों में मांसपेशियों को आराम देकर और वायुमार्गों को विस्तृत करके काम। ब्रोमहेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक है जो म्यूकस यानी बलगम को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी में आराम मिलता है।